ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਦੋਸਤੋ, ਉਮੀਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਠੀਕ ਠਾਕ ਹੋਣਗੇ। ਅਤੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਆਈ ਸੀ ਮਨ ਵਿੱਚ, ਸੋਚਿਆ ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਵਿਚਾਰ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ। ਗੱਲ ਬਹੁਤ ਡੂੰਘੀ ਹੈ, ਸੋਚਣ ਵਾਲੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਉਮੀਦ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕਰ ਸਕਾਂ ਜੋ ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਸਮਝ ਸਕੋ। ਗੱਲ ਇਹ ਸੀ ਜੀ, ਮੈਂ ਸੋਚਦਾ ਐਜ਼ ਪਰ ਮੀ ਕਿ ਅੱਜ ਵੀ ਅਸੀਂ ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਦੇ ਗੁਲਾਮ ਹਾਂ। ਜੀ ਹਾਂ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਇਹ ਕਹਿਣ ਵਿੱਚ ਕਿ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਵੀ ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਦੇ ਗੁਲਾਮ ਹੈਗੇ। ਕਹਿਣ ਨੂੰ ਅਸੀਂ 15 ਅਗਸਤ 1947 ਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਮੇਰੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਜੇ ਸੋਚੀਏ ਇੱਕ ਸੋਚਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਵੀ ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਦੇ ਗੁਲਾਮ ਹੈਗੇ। ਉਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈਗੇ ਅਤੇ ਉਹਦਾ ਮੈਂ 2-4 ਤੁਹਾਨੂੰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਦੇਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦਾ, ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵਿਚਾਰ ਕਰਿਓ ਕਿ ਇਹ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਸਹੀ ਹੈਗੇ। ਕਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਇਹ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਸੁਣ ਕੇ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਬਾਕੀ ਗੱਲ ਸਹੀ ਹੈ, ਸੋਚਣ ਵਾਲੀ ਹੈ? ਹਾਲਾਂਕਿ ਆਈ ਐਮ ਟਰੈਵਲਿੰਗ, ਸੋ ਵਿੱਚ ਥੋੜ੍ਹੀ ਡਿਸਟਰਪਸ਼ਨ ਰਹੂਗੀ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਡਿਸਟਰਬ ਹੋਵਾਂਗੇ ਅਸੀਂ, ਪਰ ਹਾਵੇਵਰ ਇੰਨਾ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਟਰੈਵਲਿੰਗ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਹੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ। ਸੋ ਮੇਰਾ ਪਹਿਲਾ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਇਹ ਹੈਗਾ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਆ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਜਦੋਂ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸਕੂਲ ਵਿੱਚ ਪਾਉਂਦੇ ਸੀ ਸਟੱਡੀ ਵਾਸਤੇ, ਮੇਨ ਮੁੱਦਾ ਸਟੱਡੀ ਦਾ ਹੈਗਾ, ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਬਚਪਨ 'ਚ, ਜਾਂ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਟਾਈਮ ਦੀ, ਜਾਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਪੜ੍ਹੇ ਹਾਂ ਜਾਂ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਪੜ੍ਹੇ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਟਾਈਮ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਜਦੋਂ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਦੀ ਗੱਲ ਆਉਂਦੀ ਸੀ, ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਇੱਕ ਭਾਸ਼ਾ ਹੈ, ਲੈਂਗੁਏਜ ਹੈ, ਅਤੇ ਉਹ ਸਾਨੂੰ 6ਵੀਂ ਕਲਾਸ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਪੜ੍ਹਨੀ। ਅਸੀਂ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਆਪਣੀ ਲੋਕਲ ਲੈਂਗੁਏਜ ਹਿੰਦੀ, ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਮਾਤਰ ਭਾਸ਼ਾ ਹਿੰਦੀ, ਜਾਂ ਸਟੇਟ ਵਾਈਜ਼ ਜੇ ਮਾਤਰ ਭਾਸ਼ਾ ਕਹੀਏ ਤਾਂ ਪੰਜਾਬੀ ਹੈਗੀ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਵਾਸਤੇ ਪੰਜਾਬੀ ਹੈ ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਅਦਰ ਅਦਰ ਸਟੇਟਾਂ ਵਾਸਤੇ ਸਭ ਦੀ ਅਲੱਗ ਹੈ। ਤਾਂ ਉਹ ਸਟਾਰਟ ਕਰਦੇ ਸੀ ਅਸੀਂ ਕ ਊੜਾ ਆੜਾ, ਅਤੇ 6ੀ ਕਲਾਸ ਤੋਂ ਜਾ ਕੇ ਅਸੀਂ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਪੜ੍ਹਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਸੀ। ਹੁਣ ਕਿਆ ਹੋ ਰਿਹਾ? ਗੁਲਾਮੀ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ, ਬੱਚਾ ਜੰਮਦੇ ਹੀ 3 ਸਾਲ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਸਕੂਲ 'ਚ ਪਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਉਹ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਿਕਸ਼ਾ ਲੈਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਸਟਾਰਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਏ ਫੋਰ ਐਪਲ ਤੋਂ। ਗੌਰ ਕਰਿਓ, ਗੱਲ ਗੌਰ ਵਾਲੀ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਕਿਆ ਕਰ ਰਹੇ? ਨਾ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਕਾਖਾਗਾ ਸਿਖਾ ਰਹੇ, ਨਾ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਉੜਾੜਾ ਸਿਖਾ ਰਹੇ ਪੰਜਾਬੀ। ਅਸੀਂ ਕਿਆ ਸਿਖਾ ਰਹੇ ਉਹਨੂੰ? ਨਰਸਰੀ, ਕੇ ਜੀ, ਪ੍ਰੀ ਨਰਸਰੀ ਤੋਂ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ, ਏ ਫੋਰ ਐਪਲ, ਬੀ ਫੋਰ ਬੋਲ। ਬਚਪਨ ਤੋਂ ਹੀ ਬੱਚੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੀ, ਇਹ ਪਹਿਲੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਹੈ ਜੀ। ਦੂਜੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਕੋਨਵੈਂਟ ਸਕੂਲਾਂ 'ਚ ਜਾਓ, ਕੋਨਵੈਂਟ ਜਿਹੜੇ ਬੜੇ ਬੜੇ ਬ੍ਰਾਂਡਡ ਸਕੂਲ ਹੈਗੇ, ਉੱਥੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਐਡਮਿਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਕਿਸ ਕਾਰਨ? ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਟੈਸਟ ਦੇਣੇ ਪੈਂਦੇ, ਨਾਟ ਓਨਲੀ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਟੈਸਟ ਦੇਣੇ ਪੈਂਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੂੰ ਟੈਸਟ ਦੇਣੇ ਪੈਂਦੇ। ਜੇ ਬੱਚੇ ਦੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਬੋਲ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਐਡਮਿਸ਼ਨ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਜੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਬੋਲ ਪਾਉਂਦੇ ਮਾਂ ਬਾਪ, ਬੱਚੇ ਨੇ ਤਾਂ ਬੋਲਣੀ ਹੈ, ਮਾਂ ਬਾਪ ਦੀ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਐਡਮਿਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ। ਮਤਲਬ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਿਆ ਹੋਣਾ ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਦੇ ਟਾਈਮ 'ਚ ਇੱਕ ਕਹਾਵਤ ਸੀ, ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਦੇ ਘਰ ਜਿਹੜੇ ਬੜੇ ਬੜੇ ਬਣੇ ਹੁੰਦੇ ਤੇ ਨਾ, ਬੜੇ ਬੜੇ ਅਫਸਰਾਂ ਦੇ, ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਦੇ ਘਰ, ਉੱਥੇ ਬਾਹਰ ਲਿਖਿਆ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਕਿ ਕੁੱਤੇ ਐਂਡ ਇੰਡੀਅਨ ਨਾਟ ਅਲਾਊਡ, ਭਾਰਤੀ ਔਰ ਕੁੱਤੇ ਉਸ ਘਰ ਮੇ ਅਲਾਊਡ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਇਹੀ ਹਾਲ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਦੇ ਸਕੂਲਾਂ ਦਾ ਹੈ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਹਿੰਦੀ ਬੋਲਣ ਵਾਲੇ ਹੋ, ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲਣ ਵਾਲੇ, ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਐਡਮਿਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਮਿਲੂਗਾ ਸਕੂਲ 'ਚ। ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕੋਰਪੋਰੇਟ, ਬੜੀ ਬੜੀ ਕੰਪਨੀਜ, ਕੋਰਪੋਰੇਟ ਆਫਿਸ, ਉੱਥੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ 'ਚ ਗੱਲ ਕਰੋ, ਤੁਹਾਡੀ ਵਾਹ ਵਾਹ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ, ਬਹੁਤ ਟੈਲੈਂਟਡ ਬੱਚਾ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਟੈਲੈਂਟਡ ਪਰਸਨ ਹੈ, ਕਿਆ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਬੋਲਦਾ ਹੈ, ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਲੈਕਚਰ ਦੇ ਰਹੇ ਹੋ, ਕੁਝ ਸਪੀਚ ਦੇ ਰਹੇ ਹੋ, ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਪਰਮੈਨ ਸਮਝਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਕੋਈ ਵੀ ਕਮਿਊਨੀਕੇਸ਼ਨ ਹੋਣ ਕੋਰਪੋਰੇਟ ਆਫਿਸ 'ਚ,
मैं इंडिया की भारत की गल कर रहा जी, पंजाब की गल कर रहा कि कोई भी कॉरपोरेट ऑफिस है उत्ते इंग्लिश बोलन वाले नूं प्रेफरेंस दी जाती है। जे बंदा इंटरव्यू देन आ रहा, जे बंदा इंटरव्यू विच हिंदी या पंजाबी बोलन नूं प्रेफरेंस नहीं मिलती। जे बच्चा इंटरव्यू विच अंग्रेजी बोल रहा है तो उन्हूं इमीजिएट सिलेक्शन सिलेक्ट कर लिता जाता है कि बच्चा बहुत टैलेंटेड है जी, क्या कम्युनिकेशन है। हिंदी नूं कम्युनिकेशन नहीं है मन्ने जाता, हिंदी बोलन वाले नूं एक बहुत ही नीचे लेवल का परसन समझा जाता है। कॉरपोरेट ऑफिस जिहड़ा हिंदी च गल कर रहा है, पंजाबी च गल कर रहा है, जिन्हों अंग्रेजी कम्युनिकेशन करना नहीं आ रहा है, उन्हों बहुत ही मतलब वो हंसते हैं लोग। ये अपने इंडिया का हाल है। ये दूजी थोड़ी निशानी है गुलाम होने की। तुसी ना कोई ईमेल, कोई भी कम्युनिकेशन कॉरपोरेट ऑफिस, ईवन गवर्नमेंट ऑफिस, किसी भी सरकारी दफ्तर, तुसी होर थोनू क्या मैं एग्जाम्पल दवा, तुसी कोई बैंक च चले जाओ, तुसी फार्म भर दो, तुसी अपना नाम इंग्लिश विच लिख दो, अंग्रेजी तुसी अपना नाम हिंदी च नहीं लिखते। फॉर्म जे कोई बैंक का या किसी चीज़ का फॉर्म भरना होए, मैं अपनी भी गल कर रहा, मैं थोड़ी गल नहीं कर रहा, मैं सब दी एक कॉमन इशू है, ये समझने वाली गल है। असी इंग्लिश लिखते हैं, हिंदी या पंजाबी नहीं लिखते। असी जे सानू कितने डेट भी लिखनी हो ना, तिथि हिंदी च कह लो, मिति पंजाबी च कह लो, जे सानू तिथि या मिति या दिनांक लिखना हो नहीं लिखते, असं लिखते डेट, DATE डेट। इस लेवल का साइकोलॉजिकल सानू गुलाम कर दिता गया है। तीजा एग्जाम्पल है, बहुत ही रेयर द कॉमन एग्जाम्पल है, जो कि बहुत ही मतलब विचलित करन वाला हैगा, दैट इज़ द तुसी किते ATM च पैसे कढ़ाने चले जाओ, उत्थे किसी नूं भी देखो, खुद भी तुसी, थोड़ी भी या मेरी भी गल है, जब असी ATM अप्लाई करते हैं ना, उत्थे लैंग्वेज पूछी जाती है तुसी किहड़ी लैंग्वेज यूज़ करते हो। तो मैं दावे नाल ये गल कह सकता, 80% पब्लिक ऑफ इंडिया इंग्लिश चूज करती है। इंग्लिश इंग्लिश भावें बंदे नू ना बोलनी आवे ना पढ़नी आवे, पर ATM च जे असी जाते हैं ना तो असी इंग्लिश यूज करते हैं। हिंदी जे असी यूज़ कर लेंगे ना, सानू समझ नहीं आती कि भाई इस तो अगे क्या करिए। जे इंग्लिश वाले ऑप्शन आऊंगे अगे, निकासी, पैसा निकलवाए, नकदी निकलवाने के लिए, और विड्रावल सानू ईजी लगता है, नकदी सानू समझ नहीं आता। ये साड़ी हालत हो चुकी है इस दौरान। ये तीन बहुत बड़े एग्जाम्पल ने जो बहुत समझने वाली गल है कि असी अज भी अंग्रेजों के गुलाम हैगे, तो हौली हौली सानू बिल्कुल गुलाम कर दिता जा रहा। बच्चों बचपन तो ही अंग्रेजी सिखाई जा रही, कॉरपोरेट ऑफिसों अंग्रेजी अंग्रेजी हुई हुई है, इंग्लिश इंग्लिश कम्युनिकेशन, इंग्लिश कम्युनिकेशन नू जे कोई हिंदी च बोल रहा है गल कर रहा, उन्हें कम्युनिकेशन ही नहीं समझा जाता, उन्हें कहा जाता जी इन्हें तो आंदा ही कख नहीं। तुसी बड़े शहरां च चले जाओ, बड़े किसी TV शो च चले जाओ, तुसी किसी भी ऐसे पब्लिक समारोह च चले जाओ, जे तुसी उत्थे हिंदी या पंजाबी च गल करोगे ना, थोनू बहुत घट इंपोर्टेंस मिलती है। जे सिमिलर जो तुसी गल कह रहे हो हिंदी या पंजाबी च, वो तुसी अंग्रेजी विच बोल दो, इंग्लिश विच बोल दो, तो थोनू समझा जाता जी ये तो बहुत ही ज़्यादा पढ़िया लिखिया विद्वान दे इंटेलीजेंट बंदा है, चाहे पता उन्हें कख ना हो, अंग्रेजी आनी चाहिए। तो ये मेरे तीन एग्जाम्पल सीगे जी। एग्जाम्पल तो होर भी बहुत सारे ने, होर भी बहुत सारे मेरे को एग्जाम्पल ने ऐसे जिहड़े ये शो करते हैं कि असी अज भी अंग्रेजों के गुलाम हैगे, तो हौली हौली असी होंदे जा रहे। साडे पछमी सभ्याचार, साडा खाण पीण शहरां दा ये हाल हो चुके, शहरां दा नहीं, ना टोलिन दा शहर, शहरां दा ही नहीं मैं कहूँगा, मैं कहूँगा कि पिंडां विच भी ये हाल हो गया कि असी अपने मक्की दी रोटी, सरसों दे साग, होर अपने देसी जिन्हें भी खाने हैगे वो छड़ के असी पीज़े ऑर्डर करन लग गए। कहण दा ये भाव हैगा जी, असी खा भी अंग्रेजी रहे, पी भी अंग्रेजी रहे,
बोल भी अंग्रेजी रहे, बचपन तो असं अंग्रेजी अंग्रेजी च पै गए, तो यह गुलाम नहीं, गुलामी की निशानी नहीं हैगी, तो होर क्या हैगा। तुसी कितना कह सकते हो कि तुसी आजाद हो? तुसी बोल अंग्रेजी रहे, तुसी पढ़ अंग्रेजी रहे, तुसी खा अंग्रेजी फूड रहे, तो हाओ कितना तुसी कह सकते हैं? सानू भी आदत पैगी, हूँ सानू भी इन्नी आदत पैगी। तो मैं रिलाइज़ किया, मैं एक दिन ATM च खड़ा सीगा जब मैं इस चीज़ का एहसास होया कि भाई ये तो बहुत गलत चीज़ है। मैं ATM च खड़ा, मेरे तो गलती नाल उत्थे लैंग्वेज जिथे असी सिलेक्ट करनी होंगी हिंदी होगी, तो अगर मैं समझ ना आए, मैं बड़ा परेशान होया यार, ये तो बड़ी गंभीर समस्या है कि असी इंडिया च रह गए, भारत च रह गए, तो सानू सोचना पै रहा है जे लैंग्वेज हिंदी यूज होगी तो अगे क्या है, पैसे नहीं कढ़ा पाया, मैं कैंसल करनी पई, तो मैं दोबारा तो स्टार्ट करना पे इंग्लिश। तो ये साड़ी मानसिकता हो गई है साइकोलॉजिकल, असी अंग्रेजी दे अंग्रेजा के गुलाम हो चुके हैं जी। बस इन्नी क मेरी रिक्वेस्ट है कि यदा, हाँ ये मैं समस्या दस रहा, जो सोल्यूशन है कि असी ठीक कर सकते हैं इसमें, ऐसा नहीं है। असी अपने पढ़ाई वाले सिस्टम सब तो पहला फोकस स्टडी पर किया जाए, मेरा सरकार नू, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया नू मेरी रिक्वेस्ट है, बेनती है कि तुसी जी अपने एजुकेशन सिस्टम नू ठीक किया जाए इंडिया दे विच। स्कूलों दे विच क्या हो रहा है, हर स्कूल दे विच, हाँ एक होर जिहड़ा एग्जाम्पल सीगा जो बहुत ही मैनू चिंतित करन वाला विषय एक होर हैगा, अंग्रेजी की एक होर निशानी मैं गुलामी की दस रहा सीगा कि इस एजुकेशन सिस्टम तो मैनू याद आया, पहला क्या हुंदा था जी कि सब्जेक्ट अंग्रेजी का सिर्फ एक हुंदा सी, इंग्लिश, ठीक है जी। इंग्लिश एक लैंग्वेज है, तो जिदा हिंदी एक लैंग्वेज है, पंजाबी एक लैंग्वेज है, उर्दू है, इनू सीखने च कोई बुराई नहीं है, लैंग्वेजा तुसी जिनी मर्जी सीखो उहदे च कोई बुराई नहीं हैगी। मैं ये नहीं कहता भी इनू बंद कर दो, नहीं, अंग्रेजी आनी चाहिए, बोलनी सीखनी आनी चाहिए, सारा कुछ आना चाहिए, लेकिन अपनी अपनी जिहड़ी धरोहर है उन्हें ना भुलिया जाए। इस हिसाब नाल जो चलिया होया ये नाल तो असं उन्हें भुल जावे, वो तो असं दूर हो जावे। किस तरह दूर हो जावे, मैं क्या कहना चाह रहा सीगा, मैं ये कह रहा सीगा कि पहला क्या हुंदा सी, अंग्रेजी एक विषय हुंदा सीगा, लैंग्वेज हुंदी सी, वो असं पढ़ते हुंदे सी, बाकी सारी चीज़ें साड़ी लोकल लैंग्वेज या साड़ी मातृ लैंग्वेज विच हिंदी या पंजाबी च हुंदी सी। मतलब कहने का मेरे भाव है कि तुसी साइंस पढ़ रहे, तुसी मैथ पढ़ रहे, तुसी हिस्ट्री पढ़ रहे, पोलिटिकल पोलिटिक्स पढ़ रहे, सारा कुछ ये हिंदी या पंजाबी च हुंदा सी। हुण क्या हो रहा है, किन्नी होर एडवांस तुहाडी गुलामी होगी कि सिर्फ हिंदी या पंजाबी एक विषय रह गया है, बाकी जिहड़े अदर सबजैक्ट ने, तुसी साइंस कह लो, हिस्ट्री कह लो या कुछ होर कह लो, वो सब इंग्लिश च आने लग गए, एवरीथिंग इज़ इन इंग्लिश। कोई भी विषय मैथ हैगा, साइंस हैगा, तो इंग्लिश तो है ही इंग्लिश, ये सारी सब्जेक्ट थोड़े इंग्लिश आने लगे, जेडे कि पहले सब हिंदी च होंदे थे या पंजाबी च होंदे थे, सिर्फ इंग्लिश दी एक विषय होंदा था, हुण जेडे अदर विषय ने वो सारे इंग्लिश च आने लगे। बहुत बड़ी गंभीर विषय है, साडे वास्ते सोचण वाली गल है। मेरी सरकार नूं जो बेनती सी वो यही है कि पहली चीज़ एजुकेशन सिस्टम नूं ठीक किया जाए, बचपन तो साड़ी ABCD की जगह सानू का खा गा पूड़ा आड़ा पंजाबी या संस्कृत या जो भी जिस एरिया राज्य के हिसाब नाल स्कूलों में वो स्टार्ट की जाए, नर्सरी प्री नर्सरी इंग्लिश की जगह। पहली मेरी रिक्वेस्ट सरकार नूं यह है, दूजी रिक्वेस्ट मेरी सरकार नूं यह है कि स्कूल भावें कोई भी हो, स्कूल कॉलेज कोई भी ब्रांडेड हो, विषय सेम होने चाहिए, सब्जेक्ट सेम होने चाहिए, बुक्स किताबा सेम होनी चाहिए, इहदे नाल ही असी अपने एजुकेशन सिस्टम नूं स्ट्रोंग कर सकते हैं। अदरवाइज ये बहुत ही गंभीर विषय है, जे इदां ही चलता रहा तो बहुत दिक्कत आने वाली है। सो दोस्तों, जे तुहानूं मेरी ये गल वधिया लगी है तो ये कोई दमखम तुहानूं लगता है तो तुसीं इहनूं गंभीरता नाल सोचो, तो मेरी इस वीडियो नूं ज़्यादा तो ज़्यादा शेयर करो। तो जे कोई दोस्त वीडियो देख रहा है तो वो सरकार नाल संबंधित है तो मेरी गल सरकार तक पहुँचाई जाए, तो मैनू लाइक तो कमेंट करके भी दस्यो कि थोनू ये विषय किस तरह का लगे जी, वीडियो कितना की लगी। तो इन्हीं शब्दों नाल मैं अपनी
वीडियो नूं दिना जी आराम। सो मैनू दो तुसी इजाजत, अगली बार गए अगले विषय नाल फिर तो थोड़े नाल रूबरू होंगे। थैंक यू दोस्तों, थैंक यू सो मच, धन्यवाद।